ये है भारत की लोमड़ी, तेज, चालाक, शांत और सबसे ज्यादा शक्तिशाली। और ये है पाकिस्तान का सबसे ताकतवर और गुस्सैल बिल्ला। भारत के लोग बोले हमारी लोमड़ी अपने दिमाग से सबको हिला देती है, और पाकिस्तानी बोले हमारे बिल्ले को कोई हरा दे, ऐसा कोई जानवर नहीं है। तय हुआ एक ऐतिहासिक मुकाबला। भारतीयों ने खिलाए बहुत सारे फ्रेश फ्रूट्स और बिल्ले ने खाए बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स। मुकाबले के लिए दोनों तैयार, क्योंकि दोनों को अपने अपने देश को जीतना था। मुकाबला शुरू होता है और दोनों बहुत तेज भीड़ते हैं। दोनों में से कोई भी हार मानने को तैयार नहीं है। अब फैसला आप लोगों के हाथ में है। अगर जिताना चाहते हो भारत को तो सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी टाइप करो, और अगर जिताना चाहते हो पाकिस्तान को तो लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी टाइप करो।